So good evening and welcome guys to our next module, that is social media. Today we are going to see all the details regarding social media marketing. What is social media and how to optimize the social media? Please let me know if my voice breaks down. Okay, so let's see what is mean by SMO. SMO is nothing but social media optimization. So there is a separate category for this social media in the job section. Okay, so after the completion, you may get some job opportunities like social media optimization analyst or social media marketing analyst, like this. Guys, am I audible to you? Yes, sir. Yes, sir. Yeah, fine, yes. Fine. That's very comforting. So social media plays very important role in the digital marketing. Okay, so here we have both organic and inorganic way of optimization. Okay, so let's see what is mean by social media. So what is social media? Social media are interactive digitally mediated technologies that facilitate the creation or sharing exchange of information, ideas, career interest, and other forms of expression via virtual communities and networks. This is the definition according to the Wikipedia, but for our concern, social media are the platforms where we can get the audience. Okay. And it's a platform where we can boost or we can target our business, both organically and inorganically. I think yes. Your voice is again breaking a little. Yes. Am I audible now? Okay, now it's fine, sir. Okay. Yeah. Please try to cooperate for tonight because I am trying my level best. Okay. So social medias are the platforms where we target our audience. And these are the tools which we use to market our products or our services. Okay, so we all know that. So some sorts of social medias. Can you tell me any social media platform that you know? So Facebook, LinkedIn, Twitter. Yes. Right. Very good. Example. Yeah. So see, what are the social media you? Am I audible, guys? Yes, sir. Okay. Yes, sir. So, can you see my screen? No. Let me share my screen. Yes, sir. Okay. Okay, fine. So, I think we are not recording it. So let's record. Stop share. Okay, we are recording. So social medias are nothing but these are the digital platforms where we try to market our services or products. But the basic concept was developed to connect with the people. Am I audible, guys? Guys, am I audible to you? Your voice is I am using my mobile data. My Wi-Fi is down. Wi-Fi has zero internet connection, and I am using my mobile data to connect with you guys. But mobile data speed is not good. Okay, sir. Yeah. Okay, sir. I'm audible now? Yes, sir. No, sir. Okay, yes, fine. So the basic concept is of social media is to connect with the people.
okay, and media sharing network. It is social media is nothing but the it's a media sharing network where we share photos, videos, and other medias. That we know that like Facebook, Instagram, okay. So we also have discussion forums, like where we share the news and ideas on the social media. And we have seen like we can also use social media to bookmark for the bookmarking and content curation networks, where we discover, save, and share new content. So can you tell me any social media tool for the bookmarking? Social bookmarking. Pinterest. Yes. Pinterest ho gaya, Reddit ho gaya. So these are the social bookmark. Very good. Very good, beta. Very good. So these are also. Sir, your voice is breaking, sir. Guys, I am trying my level best. I am on my roof, okay. On my house roof, and connect. I am holding my laptop in my hands. Okay, continue. Yeah. So. Yeah. And when social media is also used for the customer review networks to make a customer review networks, find and review the business. And the next thing in the social media uses is the, it is also used for the blogging and publishing networks, where we can publish our content online. How can we publish our content? Guys, any idea? Am I audible? Yes, sir. So we can publish the content here also, okay? So like we can get some, make some good content and publish it. We have different types of social media platforms for it. Then next is the social shopping networks. Okay, now you may have seen products near me on the Facebook. Have you seen shopping kind of thing in Facebook? Yes, sir. Yeah. So nowadays social medias are not just for the connecting with the people. It has become the business hub. Many business giants are considering social media as their business hub, okay, and both organically and inorganically. Then next is the sharing economy networks, like trade goods and services. Here we can also have trading for our goods and our services also. Then we have anonymous social networks. Can you communicate anonymously? Anonymously matlab without sharing our identity, our names, etc. These are the social media uses. Now see different social media platforms. So I have collected around 7 most popular social media platforms depending upon the usage. Like MAU stands for monthly average use, okay? So it is nothing but monthly average use. So the number one platform is still Facebook. So Facebook has 2.23 billion monthly average users. Can you imagine that? 2.23 billion monthly average users. Guys, am I audible? Yes, sir. So Facebook has 2.23 billion monthly users. So here on the Facebook, you will get a huge, humongous amount of traffic on the Facebook, where you can target our potential customers, and you can go for marketing as well, because our
ultimate goal, our ultimate aim is to target and target the potential customers. Okay. So we are not just using the social media for connecting with the people, but also for the marketing purpose. We need to generate some revenue out of it. So first is the Facebook. Second is the YouTube. YouTube has 1.9 billion monthly average users. WhatsApp is having 1.5 billion monthly average users. Messenger, 1.3 billion. WeChat, Instagram, Tumblr, TikTok, Twitter, Reddit, LinkedIn. But as far as the mainstream social media is concerned, the most used social medias are Facebook, YouTube, WhatsApp, Messenger, Instagram, and LinkedIn. So these 5-6 social media platforms are widely used on the different countries for the targeting of the potential customers. Now, what are the benefits of social media? On social media, you will get, you can reach large audience. You have a direct connection with your audience. You can create organic content. ठीक है, सबसे बड़ा तो ये है कि फ्री है. Am I audible, guys? Yes, sir. You are audible. Yes. Yes, sir. Fine. Yeah. सबसे बड़ी पॉइंट तो ये है कि ये बेनिफिट क्या है, सबसे फ्री है. इसमें कोई आपको फेसबुक बनाने के लिए कोई पैसा नहीं लगता है, इंस्टाग्राम के लिए कोई पैसा नहीं लगता है, अकाउंट बनाने के लिए सब फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है. और यहाँ पे इतना ट्रैफिक भी रहता है. आप यहाँ पर जियोग्राफिकल लोकेशन के हिसाब से भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, टारगेटिंग कर सकते हैं. आप एज के हिसाब से टारगेटिंग कर सकते हो, आप जेंडर के हिसाब से टारगेटिंग कर सकते हो. ठीक है, सो इट्स ए गुड प्लेटफॉर्म फॉर द ऑर्गेनिक कंटेंट, फॉर पोस्टिंग द ऑर्गेनिक कंटेंट ऑल्सो. देन यू कैन हैव एक्सेस टू द पेड एडवर्टाइजिंग सर्विसेस. ठीक है, तो पेड एडवर्टाइजिंग सर्विसेज भी आप ले सकते हो, विच इज वेरी चीप एज कम्पेयर टू द गूगल एड्स. फेसबुक एड्स आर द चीपेस्ट एड्स. अभी मुझे बताइए, इवन अगर अब हम कोई, अगर हम लाइक शॉप के लिए हम लोग अगर एक बैनर भी बनाते हैं, तो उसमें वी कैन, हमको एटलीस्ट 1,000-2,000 रुपए लग जाएंगे. बराबर है, राइट? ऑन फेसबुक यू कैन स्टार्ट मार्केटिंग यूर सर्विसेज एंड प्रोडक्ट्स ऑन द प्राइस एज लो एज 100 रुपीज. अगर आपके पास ज्यादा बजट नहीं है तो आप 100 रुपीज से भी आप स्टार्ट कर सकते हो. ठीक है, देन नेक्स्ट इज द वी कैन बिल्ड अवर ब्रांड. अच्छा, उसमें नेक्स्ट पॉइंट ये जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आपके आ सकता है. ठीक है, ये आपको इंटरव्यूअर पूछ सकता है कि भाई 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 शुड बी यूज सोशल मीडिया. सो these are the benefits of social media, you have to answer these questions. Okay, so next is the you can drive a huge amount of traffic from your social media to a website. Social media ek aisa platform hai jahan se aapko free traffic milta hai. Theek hai, to social media use karke aap free traffic kya kar sakte ho, apne social media ke account se website pe redirect kar sakte ho. You can also evaluate your performance also. So it will give you analytics, its own analytics also. It's free. You can create viral content and uncover valuable insights. Then what is mean by social media optimization? Social media optimization is essentially using social media as a catalyst to grow your company's online presence. Where some companies tend to just set up a profile on Instagram or Facebook, Twitter to be where their customers are. SMO means social media optimization is about strategically creating, building and maximizing your social media plans to connect with target audience. SMO allows you to strengthen your brand.
जब हमारा कोई प्रोफाइल रहता है, जब हमारा कोई पेज रहता है सोशल मीडिया पे, और वहाँ पे ह्यूज अमाउंट ऑफ विजिटर्स उसको जब विजिट करते हैं, तो हमारा एक ब्रांड बनता है। लाइक अगर हमको कोई ब्रांड बनाना है, अभी हमारी एक छोटी कंपनी खुद का है या फिर छोटा कंसल्टेंसी हमने खोला है, और हमने फेसबुक पे उसका एक लाइक हम अगर रोज पोस्टिंग करते रहे अच्छे से कंटेंट बना के, तो हमारा एक ब्रांड बिल्ड हो जाएगा कि लोगों को लगेगा यार इनका एक जूनियन कंपनी है, जूनियन सर्विसेस है, जूनियन प्रोडक्ट है, तो वो हमारा एज ए ब्रांड कंसिडर करेंगे। वी कैन ऑल्सो जनरेट लीड्स। लीड्स मतलब क्या होता है? कैन एनीवन टेल मी व्हाट यू मीन बाय लीड्स? पोटेंशियल कस्टमर्स लीड्स, जो कि आके विजिट करते हैं वेबसाइट पे। ठीक है, लीड्स मतलब देखो बेटा, लाइक अगर हमने कोई लाइक पोस्ट किया कि वी आर प्रोवाइडिंग डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज, ठीक है, और वहां पे कोई कमेंट कर देता है कि आई एम इंटरेस्टेड इन इट, सो दैट इज योर लीड। और अगर कोई हम कभी हम अगर एड रन करते हैं, तो वहां पे अगर हम कोई कॉन्टेक्ट फॉर्म फिलअप करेंगे, तो देन वी विल गेट सम लीड्स। लाइक कॉन्टेक्ट फॉर्म के अंदर हम डालते हैं नेम, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस। एम आई ऑडिबल गाइस? यस सर। हाँ सर, वी आर फॉलोइंग। या सो अगर हम कोई सोशल मीडिया के एड में हम कोई कॉन्टेक्ट फॉर्म डालते हैं, एंड अगर वो लोग कॉन्टेक्ट फॉर्म फिलअप करते हैं, देन वी विल गेट लीड्स। लीड्स मतलब वो लोग रहेंगे जो आपके सर्विसेज में इंटरेस्टेड है, या फिर आपके प्रोडक्ट में वो लोग इंटरेस्टेड है। तो दोज आर योर लीड्स। तो लीड्स को क्या करना है हमको? सेल्स में कन्वर्ट करना है। लीड्स मिल गए मतलब इंटरेस्टेड, हमारे बिजनेस से इंटरेस्टेड लोग मिल गए हम, लेकिन उनको हमको बेचना है, हमारे सर्विसेज बेचना है या फिर प्रोडक्ट बेचना है। सो अगर वो लोग खरीद लेते हैं, दैट लीड इज गेट कन्वर्टेड इनटू द सेल्स। अंडरस्टूड? यस सर। हाँ, देन नेक्स्ट इज द कनेक्ट विथ योर ऑडियंस। नाउ ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको अगर लिखना है तो लिख लो, मैं पीपीटी आज अपलोड कर दूंगा। जब भी आप सोशल मीडिया के ऊपर कोई चीज अपलोड करोगे, ठीक है, लाइक सोशल मीडिया में क्या होता है, चलिए फेसबुक की बात करते हैं, तो फेसबुक में पहले प्रोफाइल पिक्चर होती है, देन वी विल गेट कवर फोटो, बराबर है? तो प्रोफाइल फोटो और कवर फोटो को हम ऐसे ही कोई भी फोटो हम नहीं अपलोड कर सकते। वो जो फेसबुक का जो प्रोफाइल फोटो का जो लाइक ब्लैंक वाला जो साइज है, दैट इज 170 by 170। सो वी हैव टू मेक ए ग्राफिक विच इज 170 by 170 इन साइज। दीज आर इन पिक्सल्स, 170 pixel by 170 pixel। And for cover photo, it is 851 by 315 pixel. So this is very important. अभी ये कैसे बनाना है मैं आपको, आगे हमारा आने वाला है। It is very simple and it is very interesting and it is very addictive as well. आप addict हो जाओगे वो जो मैं आपको बताऊंगा graphics कैसे बनाना है। It is very simple and it's totally free. Free tools use करेंगे हम और we can make very beautiful graphics. तो ये जो आपके डायमेंशन है, दीज आर दी टोटल डायमेंशन फॉर द सोशल मीडिया इमेजेस। लाइक दिस फर्स्ट वन इज द इंस्टाग्राम। ऑन इंस्टाग्राम वी हैव टू अपलोड प्रोफाइल फोटो विच इज साइज ऑफ 320 by 320। एंड इन लैंडस्केप वी हैव टू अपलोड 1080 by 566। दिस इज फॉर द कंप्यूटर। एंड these all the dimensions according to the 2021, so they may get change as the policy of the social media platform gets changed, but right now they have provided these kind of social media image sizes. ठीक है, तो ये size के आपको photos बनाने हैं। ये कैसे बनाने हैं मैं आपको बताता हूँ। next Now see,
have to increase the reach of organic post. Organic post का क्या मतलब है? देखिए सबसे पहले तो हम होता है हमारा अकाउंट, ठीक है. तो जनरली जो फेसबुक, फॉर एग्जाम्पल फेसबुक क्या करता है, अगर आपको कोई ऐड रन करना है तो आपके प्रोफाइल पे से आप ऐड रन नहीं कर सकते हो. उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, पेज बनाना पड़ता है. क्या करना पड़ता है? पेज. हाँ, तो यू नीड टू क्रिएट अ बिजनेस पेज फॉर इट, ठीक है. तो आप मल्टीपल बिजनेस पेजेस बना सकते हो ऑन ए सिंगल अकाउंट, ठीक है. आई वुड हैव शोन यू माय अकाउंट बट आई कांट शो यू बिकॉज आई एम हैविंग अराउंड 11 पेजेस ऑन माय अकाउंट, ऑन माय सोशल मीडिया अकाउंट. सो ऑन ए सिंगल प्रोफाइल आई एम हैविंग 11 बिजनेस अकाउंट्स. So we need to manage those accounts, and you can also give access for those pages to the other profile users also. Okay, now see how to increase the reach of organic post. So first is the focus your efforts on the right places. Organic post के अंदर हमको क्या करना है कि हमको जो हमारे efforts लगा रहे हैं that should be on right place. Optimize your social media profiles. Then what is mean by optimization? You need to follow the sizes. You need to have a predefined sizes which I just showed you. Okay, and you should not copy and paste other people's content. Just copy कर दिया और हमारे इस पे paste कर दिया. That should not happen. If you do that, then the social media platform might you will get into copyright issues and it might penalize you. ठीक है. Then next is the post evergreen content. So आपको जो content आप post करोगे, like we are having अभी मार्च चल रहा है, so you should not restrict your post on the certain criteria, like in the March we are having this. So you need to target the generalized content on the social media. Work smarter, not harder. Okay, use targeting to maximize organic potential. Post during slow hours. There are also some hours. Okay, so you go and find out what hours are the best for the posting on the social media. There are some hours like people see use social media generally when on the Monday and at about 8 p.m. to 11 p.m. like or 9 p.m. to 11 p.m. or 12 a.m. So can you guess any reason behind this? Why Monday? The starting of the week, busy schedule. क्या बोल रहे? Sir, traffic ज़्यादा होता है. Because Sunday holiday रहता है और हाँ right, Sunday को holiday रहता है तो सब लोग कहीं ना कहीं घूमने जाते हैं और Sunday को रात में थक के आते हैं, ठीक है. Sunday को रात में थक के आते हैं और Monday को क्या करते हैं, वो post करते हैं free time में Monday को रात में. So many people use social media as per the analytics says on the Monday and in the night. So if you target these hours on the predefined potential customers, then you will have a good chance for the generating a good amount of revenue out of it. ठीक है. The next is the post the right types of content. आपका जो content है वो right होना चाहिए and it should be to the point. Then you need to promote your profile everywhere. ऑर्गेनिकली अगर हमको पैसा खर्चा नहीं करना है, ऑर्गेनिकली रीच होना है, तो हमको ये सब चीजें ध्यान में रखनी पड़ती है और हमारा जो प्रोफाइल है वो हमको शेयर करते रहना पड़ेगा, लाइक इन फैमिलीज, लाइक ऑल ओवर द सोशल मीडियाज, ठीक है. बिकॉज दिस इज द फ्री स्ट्रेटजीज, वी आर नॉट गोइंग टू बी चार्ज फॉर इट. सो इट्स फ्री एंड यू जस्ट नीड टू वर्क स्मार्टर, नॉट
हार्डर तो करना ही पड़ेगा, लेकिन बस हार्ड वर्क कर रहे हैं, कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। वी नीड टू वर्क स्मार्टली। अंडरस्टूड गाइस? सर यस सर, ऑर्गेनिक में टारगेटिंग का क्या मतलब है? हाँ देखो, ऑर्गेनिक में टारगेटिंग का मतलब ये है, अब मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मेरा कंपनी है प्रोटीन पाउडर, ठीक है, प्रोटीन पाउडर का मेरा लाइक बिजनेस है या फिर मेरा कोई शॉप है, मुझे प्रोटीन पाउडर सेल करना है, तो मैं ऑर्गेनिकली किन लोगों तक रीच हो सकता हूँ, मुझे बताइए आप, मेरे पोटेंशियल कस्टमर कौन रहेंगे? जिम वगैरह। राइट जिम वगैरह, राइट, वेरी गुड। सो अभी मैं क्या करूंगा, फेसबुक के सर्च में जाऊंगा, वहां पे जिम लिखूंगा, तो मुझे बहुत सारे रिजल्ट आएंगे, कुछ पीपल आएंगे, कुछ पेजेस आएंगे, कुछ ग्रुप्स आएंगे। सो आई विल ट्राई टू ज्वाइन ऑल द ग्रुप्स, आई विल ट्राई टू लाइक ऑल द पेजेस, आई विल ट्राई टू ऐड ऐड एज मैक्सिमम पीपल एज आई पॉसिबल हु हैव कम फॉर द कीवर्ड फॉर द जिम। तो अभी देखो, ये हो गया आपका ऑर्गेनिक वे में, और आपने क्या किया, टारगेट भी बराबर कर लिया। अभी जो आप पोस्टिंग करोगे वो उन्हीं लोगों को दिखेगा जो जिम लवर है। अंडरस्टूड? राइट, ठीक है। यस सर, यस। इसमें हमको पैसा भी नहीं लगा बेटा, और हमने फ्री के अंदर ऑर्गेनिकली। अभी देखो, अब कोई अगर जिम लवर है, कोई अगर फिटनेस फ्रीक है, और उसको वो प्रोटीन पाउडर लेते ही है जनरली, ठीक है, उनको वेट गेन करना है, और आपने कोई अच्छा सा प्रोडक्ट का फोटो डाला वहाँ पे, अट्रैक्टिव आपका कोई आपने प्राइस डाला, प्लीज साइलेंट योर फोन गाइस, प्लीज साइलेंट योर फोन, ठीक है। तो वो अभी वो क्या होगा कि वो आपको शायद हो सकता है आप कॉल करे, आपको मैसेज करे, वहाँ पे कमेंट करे, तो वी हैव टारगेटेड आवर ऑडियंस ऑर्गेनिकली। अंडरस्टूड? यस सर, यस सर। या सो मूविंग अहेड, नाउ हाउ टू इंक्रीज द एंगेजमेंट। एंगेजमेंट मतलब क्या होता है कि अगर आपने कोई पोस्ट डाला है फेसबुक पे, सो इन दिस सेशन आई एम गोइंग टू कवर ऑल दिस, एंड ऑन द अपकमिंग सेशन वी आर गोइंग टू सी ऑल द डिटेल्स, ओके। सो हाउ टू इंक्रीज द एंगेजमेंट। एंगेजमेंट मतलब ये है कि कितने लोग आपके जो कंटेंट आपने पोस्ट किया है उस पर लाइक कर रहे हैं, कॉमेंट कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, तो वो कब लाइक करेंगे, कब कॉमेंट करेंगे, कब शेयर करेंगे। आपने ऐसे ही कोई बोरिंग सा कुछ तो लिख दिया, और फोटो भी आपने कोई अट्रैक्टिव डाला नहीं है, आपने ठीक से हैशटैग भी नहीं दिए है, लोग कंफ्यूज हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल, आपका प्रोटीन पाउडर है, आपने कुछ डाल दिया ऐसे ही फोटो, तो लोग उसमें अट्रैक्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो इंगेज कब होंगे पीपल, इंगेज कब होंगे, जब आपका पहले तो ये है कि आपका कोई ब्रांड बनना चाहिए, और ब्रांड बनने के लिए टाइम लगता है। ऐसे ही अभी हमने आज सोशल मीडिया अकाउंट खोल लिया, और अभी हमको एक महीने के अंदर हमको 1 करोड़ का सेल चाहिए, तो नहीं होता ऐसा, इट टेक्स टाइम, ठीक है। सो सबसे पहले तो आपको ब्रांड बनाना पड़ेगा, ठीक है। जब आपका ब्रांड बन जाएगा तो आपको जो है ये चीज़ें फॉलो करनी है इंगेजमेंट के लिए। क्या है वो? टॉक अबाउट योर टॉपिक, नॉट जस्ट योर ब्रांड। टॉपिक जो हमारा जो टॉपिक है, ठीक है, अगर हमारा ब्रांड तो है ही है, अगर हम हमारे ब्रांड के बारे में बात करेंगे तो लोग उसमें भी बोर हो जाएंगे, लेकिन कोई टॉपिक के बारे में अगर हम बात करेंगे तो लोग क्या होंगे, उससे इंटरेक्ट होंगे, मतलब लोगों को कम्युनिकेट करने का, इंटरेक्ट होने का मौका मिलेगा कि आप कोई क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अगर आप कोई क्वेश्चन पूछ, आंसर तब देगा कोई जब आप क्वेश्चन पूछोगे, आप क्वेश्चन ही नहीं पूछोगे तो आंसर नहीं देगा, फिर इंटरेक्ट कैसा होगा वो, ठीक है। द नेक्स्ट इज द क्वेश्चन एंड आंसर सेशन। शेयर अदर पीपल्स कंटेंट। अब देखो ये क्या है, शेयर अदर पीपल्स कंटेंट, आपको कॉपी पेस्ट नहीं करना है, यू कैन शेयर, क्योंकि अगर कोई अच्छा पोस्ट लगता है, कोई इंफॉर्मेटिव पोस्ट लगता है, तो यू कैन ऑल्सो शेयर दैट कंटेंट। अगर कोई बहुत ही ब्यूटीफुल कंटेंट है, कोई वीडियो है, कोई फोटो है, तो यू कैन ऑल्सो शेयर द कंटेंट, नॉट एज योर कंटेंट बट एज देयर कंटेंट, ठीक है। ये समझ में आया, शेयर अदर पीपल्स कंटेंट। गाइस,
आई एम ऑडिबल, मेरा आवाज आ रहा है आप लोगों को? यस सर। आप क्या कर सकते हो बेटा, दूसरों का कंटेंट भी शेयर कर सकते हो। अभी जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, सबसे इम्पोर्टेंट मैं बोलूंगा सबसे इम्पोर्टेंट सोशल मीडिया में एज पर माई एक्सपीरियंस, माई 8 years ऑफ एक्सपीरियंस, हैशटैग्स। इफ यू गिव प्रॉपर हैशटैग्स, लिसन, इफ यू प्रोवाइड, इफ यू गिव प्रॉपर हैशटैग to your post, to your content, you will definitely get a good amount of reach, engagement, as well as leads also. So guys, hashtag क्या होता है पता है आपको? Hashtag पता है क्या? नहीं पता है? ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इफ माई प्रोडक्ट इज कंसिडर प्रोटीन पाउडर, सो यू कैन गिव ऑल द रिलेटिव हैशटैग्स टू दैट प्रोडक्ट। ओके, सर हैशटैग के बारे में बता दोगे? हाँ, मैं आपको डिटेल बताऊंगा। देखो हैशटैग में क्या रहता है, फॉर एग्जाम्पल हमारा प्रोडक्ट है प्रोटीन पाउडर, तो अभी मैंने क्या किया, एक अच्छे से कंटेंट लिखा वहाँ पे, कोई एक अच्छे से इमेज बनाया और वहाँ पे इंफॉर्मेशन डाला, मेरा वेबसाइट का एड्रेस डाला, तो उसके नीचे हमको क्या करना है, हैशटैग्स डालने। ठीक है, तो हैशटैग प्रोटीन पाउडर डालेंगे, ठीक है, हैशटैग प्रोटीन पाउडर, हैशटैग जिम लवर। तो हैशटैग के अंदर क्या करना है कि पूरे कीवर्ड्स, टारगेटेड जितने कीवर्ड्स हैं हमारे रिलेटेड टू अवर प्रोडक्ट, वो हैशटैग में डालने हैं। समझ में आया? फॉर एग्जांपल आपका कोई लाइक शूज का शॉप है, या फिर आप कोई शूज कंपनी के लिए मार्केटिंग कर रहे हो, तो आप क्या क्या हैशटैग डालोगे? मेंस शूज है, मेंस शूज इन दिल्ली, तो व्हाट विल यू गिव हैशटैग्स? आपका कोई शूज का बिजनेस है, लाइक इफ यू आर डूइंग मार्केटिंग फॉर ए शूज कंपनी, देन यू फॉर मेन शूज इन दिल्ली, देन यू नीड टू हैव कलेक्ट सम रिलेटेड कीवर्ड्स फॉर इट। आपको क्या करने हैं, रिलेटेड कीवर्ड्स को टारगेट करना है, और वो रिलेटेड कीवर्ड्स जो है ना आपको हैशटैग्स में डालने हैं, और हैशटैग में जो कीवर्ड्स आप डाल रहे हो, अगर वो हैशटैग्स कोई अगर सर्च बॉक्स में, सोशल मीडिया में सर्च बॉक्स होता है, उसमें कोई अगर सर्च करता है, तो देर विल बी अ डेफिनेट चांस फॉर योर पोस्ट टू कम शो अप, आपका पोस्ट शो अप हो जाएगा वहां पे। अंडरस्टूड? Understood, guys? ठीक है, अभी देखो, अभी we are going to ये session end हो जाएगा, तो sir voice नहीं आ रहा है, हमारा session end हो जाएगा, we will join again in 10 minutes. Okay. We will join after 10 minutes. You can leave now. We will join again in 10 minutes. Okay, sir. Thank you.